हेलो एवरीवन, वेलकम टू चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 3 अगस्त 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोड भी दिया गया है जो जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, डेल्टा एंड इट्स सब lineages reduce covaxin antibodies. Antibodies produced in response to covaxin were reduced when tested against the delta variant and its sublineages, but continued to be high enough to remain protective, according to the study by scientists at the Indian Council of Medical Research National Institute of Virology. So ICMR के साइंटिस्ट की तरफ से ये टेस्ट की गई थी कि डेल्टा वेरिएंट के खिलाफ कोवैक्सीन कैसे काम कर रही है, लेकिन ये देखा गया कि डेल्टा वेरिएंट जो है और उसका जो सब लिनिएजेस है, मतलब उसका जो और भी जो अदर पार्ट्स है, वो कोवैक्सीन के द्वारा तैयार की गई एंटीबॉडीज को रिड्यूस कर दे रही है, लेकिन इतना भी ज्यादा रिड्यूस नहीं कर रही है कि आप अनप्रोटेक्टिव हो जाओ। आप प्रोटेक्टिव रहोगे लेकिन ज्यादा प्रोटेक्टिव नहीं रह पाओगे, क्योंकि डेल्टा वेरिएंट जो है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक वेरिएंट है, अब तक का कोरोना वायरस का सबसे ज्यादा खतरनाक वेरिएंट है, और कोवैक्सीन भी उसको संभाल नहीं सक रही है। The antibodies were collected from fully vaccinated individuals, some of whom had reported breakthrough infections, and yet others who had recovered from COVID-19 and tested in the laboratory against lab-cultured coronavirus variants belonging to the Delta AY1 and AY3 lineages. So, ये जो एंटीबॉडीज है ये कलेक्ट की गई थी वैक्सीनेटेड इंडिविजुअल्स के तरफ से, मतलब जिनको 2 डोज ऑफ कोवैक्सीन ऑलरेडी दे दिया गया है, उनसे ये एंटीबॉडीज कलेक्ट की गई थी। और ये देखा गया कि उनमें से कुछ लोगों को कोरोना वायरस हो चुका है वैक्सीन लेने के बाद भी, और ये भी देखा जा रहा है कि कुछ लोग जो है वो कोरोना वायरस होने के बाद रिकवर भी कर चुके हैं। सो उनमें जो 2 लिनिएज पाया गया था डेल्टा वेरिएंट का, वो है AY1 एंड AY3। नेक्स्ट सेक्शन, Supreme Court questions states on case under 66A. The Supreme Court on Monday asked the states to respond to a petition that stated citizens continue to get booked and prosecuted under Section 66A of the Information Technology Act for expressing themselves freely on social media. So Supreme Court ने states से ask किया कि हमारे पास petition आया है कि उसमें state किया गया है कि अभी भी लोगों को अरेस्ट किया जा रहा है, प्रोसिक्यूट किया जा रहा है अंडर सेक्शन 66A ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट। सो ये 66A वाला सेक्शन क्या है? ये सेक्शन 66A डिक्लेयर करता है कि अगर कोई इंसान गवर्नमेंट के अगेंस्ट अगर कुछ फ्री स्पीच देने गए या फिर गवर्नमेंट के अगेंस्ट या अथॉरिटी के अगेंस्ट कुछ कहा सोशल मीडिया पे, तो फिर उसे अरेस्ट कर लिया जाएगा, उसे प्रोसिक्यूट किया जाएगा। लेकिन 66A को सेक्शन 66A को 2015 में ही सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया, जजमेंट दे दिया कि ये जो सेक्शन है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो नहीं करता है, इसलिए ये राइट ऑफ स्पीच जो फ्री स्पीच है उसका राइट को उल्लंघन करता है, वायलेट करता है। तो इस वजह से ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, उसे रद्द किया जाता है। लेकिन फिर भी ये देखा जा रहा है कि कुछ स्टेट्स में या फिर सेंटर की तरफ से ये जो 66A सेक्शन है इसे यूज किया जाता है और लोगों को अरेस्ट किया जाता है जो सोशल मीडिया में फ्रीली कुछ कहना चाहते हो, तो इसका मतलब राइट टू स्पीच को वायलेट किया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये स्टेट्स को कहा कि आप लोग रिस्पॉन्ड करें इसके ऊपर, और ये हमें बताया कि कौन कौन ऐसा करता है। नेक्स्ट, experts warn against mandatory food fortification. In a pushback against the center's plan to mandatorily fortify rice and edible oils with vitamins and minerals, a group of scientists and activists has written the Food Safety and Standards Authority of India, warning of the adverse impact of health and livelihoods. So सेंटर ने एक प्लान किया था कि राइस और एडिबल ऑयल को फोर्टिफाई किया जाए। फोर्टिफाई मतलब उसमें अलग से विटामिन और मिनरल जो है वो ऐड किया जाए, मतलब वो नेचुरल नहीं होगा, वो आर्टिफिशियल होगा। सो इसके बाद ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट और एक्टिविस्ट ने FSSAI जो फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया है उनको लेटर लिखा और ये कहा कि ये जो डिसीजन लिया गया है ये हेल्थ को इम्पैक्ट करेगा, बहुत ज्यादा इम्पैक्ट कर सकता है और लाइवलीहुड को भी नुकसान पहुंचा सकता है। They cited multiple studies to show that dietary diversity and higher protein consumption are key to solving undernutrition in India. उन्होंने ये कहा कि डाइटरी डाइवर्सिटी और ज्यादा प्रोटीन कंजम्पशन अगर
की जाए तो अंडर न्यूट्रिशन जो है इंडिया में वो सॉल्व हो सकती है, लेकिन rather adding a few synthetic micronutrients which could harm the health of consumers. लेकिन अगर आप सिंथेटिक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ऐड करोगे तो वो कंज्यूमर के हेल्थ को अफेक्ट कर सकता है, कंज्यूमर को हेल्थ को हार्म कर सकता है. सो आर्टिफिशियली कुछ करने की जरूरत नहीं है. जो नेचुरली हो सकता है हमें उसे ही यूज करना पड़ेगा. आर्टिफिशियल करने जाएंगे तो फिर लोगों की हेल्थ को भी नुकसान पहुंच सकता है. Next, no agreement yet on Gogra Hot Springs. The 12th round of Corps Commander meeting between India and China held on Saturday was constructive. A joint statement issued on Monday said, though the two sides have not yet reached an agreement for disengagement at Gogra and Hot Spring in eastern Ladakh. So 12th राउंड ऑफ कॉप्स कमांडर मीटिंग जो हो चुकी है इंडिया और चाइना के बीच में, और ये जो मीटिंग थी ये बहुत कंस्ट्रक्टिव जॉइंट स्टेटमेंट दिया गया था दोनों की तरफ से. लेकिन इसके बाद भी गोगरा और हॉट स्प्रिंग्स जो ईस्टर्न लद्दाख में है वहां पे डिसएंगेजमेंट के ऊपर अग्रीमेंट अब तक नहीं की गई. नेक्स्ट, एनपीसीआई लॉन्चेस डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशन ई-रूपी. National Payments Corporation of India has launched an innovative digital solution e-rupee in association with the Department of Financial Services, National Health Authority, Ministry of Health and Family Welfare and partner banks. So NPCI National Payments Corporation of India ने एक बहुत ही नया इनोवेटिव डिजिटल सोल्यूशन लॉन्च किया है जिसका नाम दिया गया है ई-रूपी, और इसको एसोसिएट किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर एंड पार्टनर बैंक्स की तरफ से. ई-रूपी क्या है? ई-रूपी इज अ टाइप ऑफ पेमेंट वाउचर विद अ वन टाइम पेमेंट मैकेनिज्म. इट इज बिल्ट ऑन यूपीआई प्लेटफॉर्म. तो जैसे हम लोग यूपीआई यूज करते हैं, यूपीआई बार कोड आता है हमारे पास, या बार कोड नहीं, यूपीआई जो स्कैन कोड आता है, क्यूआर कोड जिसे कहते हैं, या फिर यूपीआई हमें जो अपना यूपीआई एक नेम मिल जाता है तो हम लोग उससे यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं. ये यूपीआई की तरह ही है लेकिन ये थोड़ा अलग है. ई-रूपी एक पेमेंट वाउचर टाइप है जो आप एक टाइम में ही यूज कर सकते हैं. वन टाइम पेमेंट मैकेनिज्म है ये. गवर्नमेंट और कॉर्पोरेट एंटिटीज could create a e-rupee vouchers through their partner banks and share this e-rupee with the beneficiaries for a specific purpose or activity via SMS और QR code. So ये जो ई-रूपी वाउचर है ये गवर्नमेंट एंटिटीज या कॉर्पोरेट एंटिटीज जो है वो आपके लिए क्रिएट करेगी, और जो भी बेनिफिशियरीज है उसको ये सेंड किया जाएगा एसएमएस और क्यूआर कोड के माध्यम से पार्टनर बैंक्स की तरफ से. मतलब अगर आप कोई कॉर्पोरेट एंटिटीज या गवर्नमेंट एंटिटीज के लिए काम करते हो या कुछ भी करते हो तो उसके साथ जो आपका पार्टनर बैंक जहां पे आपका बैंक अकाउंट है जुड़ा हुआ है वो बैंक अकाउंट की तरफ से आपको एसएमएस और क्यूआर कोड मिल जाएगा ई-रूपी वाउचर का. उससे आप पेमेंट जो है वो कर सकते हो. द बेनिफिशरीज विल बी आइडेंटिफाइड यूजिंग देयर मोबाइल नंबर. और ये सबके लिए नहीं है, ये सिर्फ उन बेनिफिशरीज के लिए है. और वो बेनिफिशरीज को कैसे आइडेंटिफाई किया जाएगा? उनके मोबाइल नंबर से आइडेंटिफाई किया जाएगा. नेक्स्ट, at $35 billion, July exports 34% higher than pre-COVID level. India's merchandise export in July were 34% higher than the pre-COVID levels of July 2019, $35.17 billion. Commerce and Industry Minister Piyush Goyal said on Monday that the trade deficit hit a 3-month high as gold imports jumped 145.4% from 2019 levels. So ये देखा जा रहा है कि इंडिया का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट जो है वो प्री कोविड लेवल, मतलब कोविड होने के पहले का जो लेवल था जुलाई 2019 में, उसको 34.4% से हाई हो चुका है, वहां से बढ़ चुका है. $35.17 बिलियन से बढ़ चुका है. कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर पीयूष गोयल ने यह भी कहा कि ये जो ट्रेड डेफिसिट है ये 3 मंथ हाई हिट किया है गोल्ड इंपोर्ट्स में, जो कि जंप किया है 145.4% में. Import rose from $41.8 billion in June to $46.4 billion. So imports में भी 14.75% हाई देखा गया है, राइज देखा गया है. जो प्री पैंडेमिक एक्टिविटी जो था, मतलब पैंडेमिक के पहले जो था उससे थोड़ा हाई देखा गया है. बट विदाउट फैक्टरिंग इन ऑयल एंड जेम्स and jewelry bought in, imports actually shrank
0.17% ओवर द सेम पीरियड। लेकिन ऑयल, जेम्स और ज्वेलरी के वजह से इंपोर्ट जो है वो 0.1% श्रैंक घट चुका है सेम पीरियड में। नेक्स्ट, यूएस पुल आउट वर्सन अफगान क्राइसिस। The Afghan president on Monday blamed the American troops' speedy pullout for the worsening violence in his country and said that his administration would now focus on protecting provincial capitals and major urban areas in the face of the rapidly advancing Taliban. अफगान प्रेसिडेंट ने कहा कि यूएस जो अपने अमेरिकन ट्रूप्स को इतनी जल्दी अफगानिस्तान से हटा लिया, यही एक कारण है कि यहाँ पे वायलेंस इतनी बढ़ चुकी है। सो वो खुलेआम अफगान प्रेसिडेंट ने खुलेआम यूएस ट्रूप्स को, अमेरिकन ट्रूप्स को और अमेरिका को टारगेट किया और कहा, उनको ब्लेम किया कि उनके वजह से ही ये जो वायलेंस है ये बढ़ चुकी है अफगानिस्तान में। और उन्होंने ये भी कहा कि अब वो सिर्फ प्रोविंशियल कैपिटल्स जो है, मतलब इंपॉर्टेंट बड़ी बड़ी कैपिटल्स जो है और बड़े बड़े मेजर अर्बन एरियाज जो है उसको प्रोटेक्ट करेगी तालिबान से, बाकी और तालिबान से प्रोटेक्ट नहीं कर सकते वो लोग। नेक्स्ट, Jammu and Kashmir is integral and inalienable part of India, says Tirumurti. Jammu and Kashmir is an integral and inalienable part of India, and if there needs to be change in status, it is the vacation of Pakistan occupied Kashmir. So, India के representative, India's permanent representative in UN and president of the UN Security Council for the month of August, T.S. Tirumurti ने कहा कि जम्मू कश्मीर जो है वो इंडिया का इंटीग्रल और इनएलिएनेबल पार्ट है। मतलब ये कोई भी नहीं कह सकता कि ये इंडिया का पार्ट नहीं है, ये हमारा पार्ट नहीं, ये इंडिया का ही इंटीग्रल पार्ट है और ये इंडिया का ही इनएलिएनेबल पार्ट है। अगर किसी का स्टेटस चेंज करना है तो वो है पीओके का, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर। जो पाकिस्तान कश्मीर को ऑक्युपाई करके रखा है, जो इंडिया का पार्ट है, उसे उन लोगों ने ऑक्युपाइड कर लिया। तो अगर स्टेटस चेंज करना है तो उसका चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि दैट बिलोंग्स टू इंडिया, नॉट जम्मू एंड कश्मीर पाकिस्तान का है, सब इंडिया का ही है और इसे पाकिस्तान ने ऑक्युपाई करके रखा है। एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, एंड 3 अगस्त का इंपॉर्टेंट डे है इंडिपेंडेंस डे ऑफ नाइजर। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेस कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, द पेन यू फील टुडे विल बी द स्ट्रेंथ यू फील टुमारो। तो अक्सर ऐसा होता है कि आज हम लोग अगर हार गए, अगर फेल हो गए, तो हम हार मान जाते हैं, हम पीछे हट जाते हैं, हम ये सोच लेते हैं कि फेल हो गए, अब कुछ नहीं हो सकता, फिर से हमें मेहनत करनी पड़ेगी, फिर से हमारा टाइम वेस्ट होगा। अक्सर हम लोग ऐसा सोच लेते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं सोचना है, क्योंकि आज जो हमें पेन मिला है, आज जो हमें फेलियर मिला है, ये कल के लिए हमें तैयार कर रहा है। ये हमें कल के लिए फेल नहीं करवा रहा, कल के लिए तैयार कर रहा है। मतलब हमें इससे सीखना है, हमें हर बार हार के सीखना है कि हम क्यों हार रहे हैं और जिस वजह से हार रहे हैं उसे सुधारना है। सुधारने के बाद फिर से आगे बढ़ना है और फिर से कामयाबी को हासिल करना है। तो ये जो आज आपका पेन है, ये कल आपकी ताकत बन के उभरेगी। सो पेन को कभी भी कमजोर मत लो, कमजोर मत समझना, उससे आपको ताकत मिलने वाली है। हमेशा ऐसा ही सोचना और फिर से दोबारा उठ के फिर से मेहनत करो और आगे बढ़ते रहो। देखना यही पेन आपको मेहनत तक लेके जाएगी और सक्सेस तक लेके जाएगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।